आपको लगता है आपको सब पता है आईफोन के बारे में? लेट्स सी। हियर आर 5 आईफोन मिथ्स एंड द ट्रूथ बिहाइंड देम। जिसमें सबसे पहला आता है कि आईफोन कभी लैग नहीं होता, जबकि आईफोन भी लैग होता है जब आईफोन का स्टोरेज फुल हो जाए या फिर बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा ऐप चल रहे हो। सेकंड है आईफोन बैटरीज कांट बी रिप्लेस्ड, बट आईफोन के बैटरीज भी रिप्लेस हो सकते हैं सर्टिफाइड स्टोर या फिर एप्पल स्टोर पे जाकर। खुद से करना या फिर लोकल स्टोर से करवाने का कोशिश ना करें। थर्ड मिथ है कि आईफोन्स के कैमरा क्वालिटी आर बेटर देन डीएसएलआर, बट दोनों के अपने अपने स्पेशल फीचर्स है जो कि उनको बेस्ट बनाते हैं, एंड येट डीएसएलआर का कैमरा क्वालिटी आर बेस्ट। फोर्थ है आईफोन्स आर वाटर प्रूफ। नॉट रियली। आईफोन वाटर रेजिस्टेंट है बट वाटर प्रूफ नहीं। हल्का सा वाटर इज इनफ, बट डीप वाटर फॉर लॉन्ग टाइम इसे इजीली खराब कर देगा। फिफ्थ है आईफोन्स कांट गेट वायरसेस, पर आईफोन में भी वायरस आ सकता है अगर आप सस्पिशियस लिंक या फिर कोई सॉफ्टवेयर पर क्लिक या इंस्टॉल करते हैं। अदरवाइज आईफोन सिक्योर है जब तक आप उसे उस तरीके से यूज कर रहे हैं। अगर आपको और ऐसे मिथ्स पता है रिगार्डिंग आईफोन तो डू लेट अस नो इन द कमेंट सेक्शन। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। शुक्रिया। जय हिंद।